हेलो फ्रेंड, 8G क्लासेस में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है फ्रेंड्स कि जो है सभी को टाइपिंग का टेस्ट देना होगा। जितने भी कैंडिडेट फ्रेंड्स, जो भी कैंडिडेट टाइपिंग के लिए यस किए थे, जितने भी कैंडिडेट जो है टाइपिंग में अपना एलिजिबिलिटी यस किए हैं, उस सभी को टाइपिंग देना होगा। ऐसा जो है बयान आ रहा है जो BSSC के सचिव हैं ओम प्रकाश पाल जी, तो उन्हीं का बयान आ रहा फ्रेंड्स कि जितने भी कैंडिडेट जो भी टाइपिंग में यस किए थे उनको टाइपिंग देना होगा। अब मैं बता दूं कि कुछ कैंडिडेट ने क्या किया, जिनका बहुत ज़्यादा नंबर आ रहा था तो उसका कहना था कि मेरा तो ऐसे ही अधिक नंबर है, यानी जिसका 110 प्लस आ रहे हैं, 115 प्लस आ रहे हैं, तो उन्होंने टाइपिंग में यस किया, लेकिन उन्होंने टाइपिंग की तैयारी नहीं शुरू की है क्योंकि उनको पता है कि मेरा जो है नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलेगा है। लेकिन जैसा कि खबर आ रहा है फ्रेंड्स कि उनको भी टाइपिंग का टेस्ट देना होगा जिन्होंने टाइपिंग में यस किया है, चाहे उसका कितना भी नंबर क्यों ना रहे। अगर आपने हिंदी में टाइपिंग यस किया है तो आपको हिंदी में टाइपिंग देना है, अगर इंग्लिश में टाइपिंग यस किया तो केवल इंग्लिश में देना है। जिन्होंने दोनों में यस कर दिए फ्रेंड, तो दोनों का टाइपिंग उसको तैयारी करना होगा, चाहे उसका 120 प्लस मार्क्स ही क्यों नहीं आ रहे हो, लेकिन टाइपिंग हर हालत में देना होगा। ऐसा जो है बयान जो है, यानी जो है BSSC सचिव जो है उनके द्वारा ये जो बयान निकल कर आ रही है फ्रेंड। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी खबर है कि जिनका भी नंबर्स ज़्यादा है उनको भी टेस्ट देना होगा टाइपिंग का। अगर टाइपिंग में आप पास करते हैं तो फिर आगे की जो है कार्यवाही उसमें होगी फ्रेंड्स। अब आगे क्या होगा ये तो थोड़ा कह पाना मुश्किल लगता है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि पेपर के कटिंग में जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जारी हुई मेधा सूची ऐसा लिखा है, और 15 अप्रैल से शुरू होगी टाइपिंग। ये बहुत बड़ी मुद्दा है फ्रेंड्स कि 15 अप्रैल से क्या टाइपिंग शुरू हो पाएगी, लेकिन जिसे पेपर में बताया है, पेपर में जो आया फ्रेंड न्यूज़ पेपर में, तो उसमें स्पष्ट किया गया है कि 15 अप्रैल के आसपास जो है टाइपिंग होगी। तो ये कहीं ना कहीं बड़ी खबर है। सबसे बड़ी खबर तो यह है फ्रेंड कि सभी को देना होगा टाइपिंग का टेस्ट, चाहे आपका 120 प्लस मार्क्स ही क्यों नहीं हो, 110 प्लस अगर आपका मार्क्स आ रहा है फिर भी, लेकिन अगर आप टाइपिंग में यस किए हैं तो आपको टाइपिंग देना ही होगा। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी खबर है। और एक चीज़ मैं बता दूं फ्रेंड्स कि जो वनरक्षक कैंडिडेट है जिनका जो है फिजिकल का रिजल्ट जारी हो गया है, तो वो अपना जो है इस मतलब रिजल्ट को अंतिम रिजल्ट समझें। उनके लिए बहुत बड़ा बात मैं कह रहा हूँ फ्रेंड्स कि यह जो रिजल्ट है, आप यह ना सोचें कि जो है मेरा नॉन टाइपिंग और टाइपिंग भी मिलेगा, क्योंकि आपको ऐसा सोचना नहीं होगा। क्योंकि आपका जब फिजिकल में सेलेक्ट हुआ है, आप सिलेक्शन फिजिकल में हो गया है, तो आप जो है अपनी अंतिम रूप से उसकी तैयारी करें, पूरा जान जी लगा करके दोस्तों आप उसकी तैयारी करें, ना कि जो है दूसरे पर भी आश्रित रहें कि मेरा टाइपिंग नॉन टाइपिंग में होने के चांसेस हैं। कभी नहीं मैं ऐसा सलाह दूंगा दोस्तों, क्योंकि आपके सामने जो है, जो आपको मिला है उसको जो है बेहतरीन तरीके से आप जो है निभाने का कोशिश करें, यानी किसी भी एंगल से उसमें आप पीछे रहने का कोशिश नहीं करें। तो ये कहीं ना कहीं बड़ी खबर थी दोस्तों, और आप जो है अपना फिजिकल की तैयारी भी बेहतरीन ढंग से करते रहें। तो इस पेपर जो कटिंग में आया था दोस्तों, मैं थोड़ा सा बता दूं आप लोगों को, जो मेन जो इसमें खबर था दोस्तों, क्योंकि सभी को जो है टाइपिंग की टेस्ट देना होगा। तो देख सकते हैं कहीं ना कहीं शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जारी हुई मेधा सूची, और इसमें कुछ लिखा है फ्रेंड्स जो कि जो हुआ है उसी के बारे में लिखा है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग BSSC की ओर से प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा को अंतिम रूप देने की कवायद जो है तेजी से चल रही है। मेंस परीक्षा में सफल उम्मीदवारों की मेधा सूची तैयार कर शारीरिक दक्षता परीक्षा लेने के लिए आयोग की ओर से पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग एवं पुलिस विभाग को मेधा सूची भेज दी गई है। तो इन्होंने यही बताया दोस्तों कि अब जो है उसका फिजिकल होना है। और सबसे जो बड़ी खबर थी दोस्तों वो थी कि 15 अप्रैल के आसपास होगी टाइपिंग की परीक्षा। आयोग की ओर से प्रथम इंटरस्तरीय संयुक्त परीक्षा की मेंस परीक्षा में सफल सभी अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट 15 अप्रैल के आसपास होने की उम्मीद है। यानी जिसको भी फ्रेंड्स टाइपिंग और नॉन टाइपिंग का लिस्ट जारी कर देगा, जिसका भी नाम उसमें आ गया, सभी को जो है
टाइपिंग का टेस्ट देना ही होगा। मैंने बताया कि चाहे आपका कितना ही मार्क्स क्यों ना हो। तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत बड़ी खबर थी। तो दोस्तों ये आप लोग के लिए बहुत अच्छी खबर है कि अब टाइपिंग की जो तैयारी है सभी को करनी है, जो कि 15 अप्रैल के आसपास टाइपिंग होगी। तो इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि पल पल की छोटी बड़ी अपडेट आपको मिलता रहे।